हेलो दोस्तों, नमस्कार। इंडियन रेल मुसाफिर चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है भुवनेश्वर से आनंद विहार टर्मिनल नई दिल्ली तक चलने वाली ओडिशा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस के बारे में। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों, आज की जो ट्रेन जानकारी है वो है ओडिशा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस के बारे में। ये जो ट्रेन है ओडिशा के भुवनेश्वर से आनंद विहार टर्मिनल नई दिल्ली के बीच में चलती है। हफ्ते में 2 दिन चलती है। ओडिशा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस का जो ट्रेन नंबर है वो है 128-19। ये 29 घंटे 10 मिनट में भुवनेश्वर से आनंद विहार टर्मिनल की दूरी जो है कवर करती है। इसकी एवरेज स्पीड जो है इस रूट पे वो है 61 किलोमीटर पर आवर और इसके तकरीबन 13 स्टेशन हैं और 1783 किलोमीटर की दूरी जो है कवर करती है। भुवनेश्वर से ये हर इतवार और बुधवार को रवाना होती है आनंद विहार टर्मिनल के लिए। अगर इसके टिकट किराए के बारे में बात करें तो ओडिशा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस का जो मैं अभी आपको टिकट किराया बताऊंगा वो भुवनेश्वर से आनंद विहार टर्मिनल तक का होगा। बाकी आप अपडेटेड किराया जो है रेलवे की वेबसाइट पर जाकर जरूर चेक कर ले। सेकंड एसी का जो किराया है वो है 2675 रुपये, जिसमें जीएसटी चार्ज, रिजर्वेशन चार्ज, बेस फेयर और सुपरफास्ट चार्ज शामिल होता है। थर्ड एसी का जो किराया है वो है 1835 रुपये। इसमें भी रिजर्वेशन चार्ज, बेस फेयर चार्ज और सुपरफास्ट चार्ज और जीएसटी चार्ज शामिल होता है। इसके अलावा ओडिशा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस में स्लीपर क्लास के भी कोच हैं जिसका किराया जो है 695 रुपये के करीब है। इस किराए में जीएसटी चार्ज नहीं शामिल होता, बस रिजर्वेशन चार्ज, बेस फेयर और सुपरफास्ट चार्ज शामिल होता है। इसके अलावा इसमें जनरल अनरिजर्व डिब्बे भी हैं जिसका किराया जो है लगभग 400 रुपये के करीब है। ये जो मैंने अभी आपको किराया बताया ये अपडेटेड और सही किराया नहीं है। सही किराया जानने के लिए आप रेलवे की वेबसाइट या टिकट काउंटर पर जाकर जरूर कंफर्म कर लें। इसके अलावा ओडिशा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस में रसोई यानी कि पेंट्री कार की फैसिलिटी भी साथ में है, जहां से आपको ट्रेन के अंदर ही फूड फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है। ये फूड फैसिलिटी के लिए आपको एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने होते हैं टिकट के अलावा भी। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं ओडिशा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस के टाइम टेबल के बारे में और जान लेते हैं भुवनेश्वर से लेकर आनंद विहार टर्मिनल नई दिल्ली तक इसके कौन कौन से स्टेशन आते हैं। ओडिशा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस जो है वो भुवनेश्वर से हर इतवार और बुधवार को रवाना होती है। दोपहर के 3:40 पे ये 2 नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होती है और ये 29 घंटे 10 मिनट में अपनी जर्नी जो है कवर करती है। इसके तकरीबन 13 स्टेशन हैं और 1783 किलोमीटर के करीब जो है यात्रा जो है कवर करती है। उसके बाद ओडिशा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस जो है वो अपने दूसरे स्टेशन कटक जंक्शन में पहुंचती है शाम के 4:18 पे और 4:23 पे वहाँ से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है जाजपुर खोवांजार रोड में पहुँचती है शाम के 5:21 पे और 5:23 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है भद्रक स्टेशन में पहुंचती है। भद्रक स्टेशन में ओडिशा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस जो है शाम के 6:13 पे पहुंचती है और 6:15 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है सोरो स्टेशन में पहुंचती है। यहाँ पर ये ट्रेन जो है 6:38 पे पहुंचती है और 6:40 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है बालासोर या बालेश्वर में शाम के 7:07 पे पहुंचती है और 7:12 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये जालेश्वर में ट्रेन जो है शाम के 7:45 पे पहुंचती है और 7:46 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 1 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ओडिशा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस जो है वो पश्चिम बंगाल के हिजली स्टेशन में पहुंचती है रात के 8:41 पे और 8:43 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 2 मिनट का स्टॉप है और यहाँ पर ये ट्रेन जो है 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे आकर रुकती है। उसके बाद ओडिशा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस जो है वो टाटा नगर जंक्शन में पहुंचती है रात के 11:05 पे और 11:10 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। यहाँ पर ये ट्रेन जो है 3 नंबर प्लेटफॉर्म पे आकर रुकती है। उसके बाद ये ट्रेन जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस जंक्शन गोमो जंक्शन में पहुंचती है। यहाँ पर ट्रेन जो है सुबह 3:10 पे पहुंचती है और 3:15 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 5 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ये ट्रेन जो है मुगल सराय या पंडित दीनदयाल उपाध्याय में सुबह 8:45 पे पहुंचती है और 9 बजे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 15 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ओडिशा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस जो है वो कानपुर सेंट्रल, जो कि इसका सेकंड लास्ट स्टेशन है, यहाँ पर ये दोपहर के 1:45 पे पहुंचती है और 1:55 पे वहां से रवाना हो जाती है। इसका यहाँ पर 10 मिनट का स्टॉप है। उसके बाद ओडिशा संपर्क क्रांति एक्सप्रेस जो है वो नई दिल्ली के आनंद विहार टर्मिनल में रात के 8:50 पे पहुंचती है और 1 नंबर प्लेटफॉर्म पे जाके अपनी यात्रा जो है समाप्त कर लेती है। दोस्तों, इसी के साथ ये ट्रेन की वीडियो जो है समाप्त होती है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबाएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आप चाहते हैं कि आपकी कोई फेवरेट ट्रेन पे मैं वीडियो बनाऊं तो भी कमेंट करके जरूर बताएं। मैं इस पे उन सभी वीडियो बनाने की